हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। आज ही हमारे पास एप्पल A1466 लैपटॉप आया है। प्रॉब्लम की यदि हम बात करें तो हमारी मशीन ऑन नहीं हो रही है। हम इसमें चार्जर भी कनेक्ट करते हैं तभी भी हमारी मशीन ऑन नहीं होती है। अभी हम बैटरी पे चेक कर रहे हैं इसको, पर फिर भी प्रॉब्लम आ रही है। अब हम इसमें चार्जर कनेक्ट कर रहे हैं और हमारी मशीन ऑन नहीं हो रही है। तो इस प्रकार इसमें प्रॉब्लम के लिए हम चेक करने के लिए इसको खोलेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें। अब हम आगे बढ़ते हैं और लैपटॉप को चेक करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है। उसके लिए हमें इसको पूरा पीछे से खोलना होगा। खोल के हम इसको चेक करते हैं, बाहर देखते हैं इसको बैटरी के आसपास कि कहाँ कहाँ हमारा क्या हुआ है। इसमें चेक करने के लिए इसको खोला है हमने, तो ये देखने पे हमें लग रहा है कि इसमें कुछ लिक्विड वगैरह गया हुआ है, जिसको आप देखोगे धब्बे वगैरह बने हुए हैं। ये लिक्विड के ही धब्बे बने हुए हैं इसमें।